वॉशिंग मशीन में कटर कटर की आवाज़ आती है, तो आप क्या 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 करना है, बार बार चलाते हैं जब, तो इसमें कटर कटर की आवाज़ आती है, कभी नहीं आती कभी आती है। तो इसके लिए आपको सीधा इसको खोलना है, 80% इसी में से होता है। तो ये खुल गया, इसे ये नट खोलना है। ये नट खोलने में टाइम लगेगा थोड़ा सा, प्लास से वगैरह से किसी से खोल सकते हैं। तो ये नट को खुल गया। अब इसको हिला हिला के ऊपर उठाना है, थोड़ा टाइम भी ले लेता है ये। उठ गया ये। देखेंगे किस लिए आवाज़ आ रही है। तो पहले तो इसका सफाई कर लो। यहाँ पे ये देखिए गंदगी है, ये बाल वाले, और ये कटर कट की आवाज़ आती है वो इसके लिए। देखिए ये देखिए पिन विन पड़ी है इसमें, बच्चों के कपड़े में होती है ये, बच्चे वगैरह के कपड़े में होती है। तो बस ये कटर कट की आवाज़ सबकी बंद हो जाएगी। बस इसको आपको खोल देना और वापिस ऐसे ही बंद करना है। ऐसे ही लॉक लग जाएगा इसमें, ये धर दिया। नट वट को भी साफ़ कर सकते हैं आप अच्छी तरह से। तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना।